हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आप देख रहे हैं सनोज सिंह ब्लॉग। और देखिए हमारा घर में एक पक्षी आया है, बहुत प्यारा सा। इसका नाम तो नहीं पता है, लेकिन आप लोग को अगर इसका नाम पता है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और इसे क्या करें, घर में पाले या उड़ा दे, वो भी आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इधर मुर्गा जी, देखिए इसी का घर में आया था, ये पालने वाला है। देखिए इसका दांत एकदम खूब देखिए कितना प्यारा है मुर्गा जी। इसका आँख लाल है, फिर भी ये बवाल है। और कुछ बोलना चाहते हैं? अब बस इतना ही बोलना था। देख लीजिए कितना प्यारा है। आप देखिए, इतना शकल देखिए, एकदम मासूम लग रहा है, बिल्कुल मासूम है।